6 mm का है, बोरवेल का जो समरसिबल का केबल होता है वो दिखाऊंगा आपको अपने कस्टमाइज मॉडल पे। ये देखो दोस्तों, ये देखिए पूरी केबल निकाल दिया है अंदर से तीनों लेयर। चाहे तो पूरा बंडल लगा सकते हैं इसमें, इस मशीन पे। ये देखो दोस्तों कॉपर, एक और है, इसको भी निकाल कर दिखाते हैं। कैश ऑन डिलीवरी मेरी मशीनें हमेशा अवेलेबल रहती हैं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।